हेलो दोस्तों, YouTube में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं मयंक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्निकल मयंक। दोस्तों, आपको पता है कि स्मार्टफोन या कैमरा के साथ यूज करने के लिए एक ट्राइपॉड स्टैंड आपको कितने कम दाम में मिल सकती है? शायद नहीं। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ शायद सबसे कम दाम का और बेस्ट क्वालिटी का ट्राइपॉड स्टैंड, जो आपको अमेजोन से ही मिल जाएगा। और इसका प्राइस है जस्ट 149, सिर्फ 149 रुपये। मैंने भी अमेजोन से ऑर्डर किया था और मुझे आज ही मिला। तो चलिए उसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं उसमें क्या क्या है। हाँ तो दोस्तों, ये रहा हमारा पैकेट। खोल के देखते हैं इसमें क्या है। अंदर एक और बॉक्स है और शायद कुछ है इसमें। एक पेपर है। ओ बस ये इनवॉइस है और कुछ नहीं, तो इसे हम हटा देते हैं। अब बॉक्स को देखते हैं। बॉक्स फुल सील्ड है बॉक्स। इसे काट लेते हैं। लगभग हो गया। खुल गया बॉक्स। इसमें आप देख रहे हैं कुशन है। कुशन के अंदर कुछ है छोटा सा। देखते हैं क्या है इसमें। ओ, एक पाउच है जिसमें एवरीकॉम लिखा हुआ है। बंधा हुआ है पाउच। देखते हैं इसमें क्या है, कैसे है। तो हमने इसे खोल लिया। एक और बॉक्स है इसके अंदर, देखते हैं। और भी कुछ है। एक माउंट है ये, या फिर आप इसको क्लिप भी कह सकते हैं। इसमें आप स्मार्टफोन या कैमरा को लगा सकते हैं। अब बॉक्स में देखते हैं। तो ये रहा हमारा छोटा सा ट्राइपॉड। चलिए इसे लगा के देखते हैं। तो ये लग गया। अब यहाँ पे आप आपकी स्मार्टफोन या फिर कैमरा को भी लगा सकते हैं। और यहाँ आपको मिलते हैं एक्स्ट्रा लाइन। आप हाइट बढ़ा सकते हैं इसका स्टैंड का कुछ हद तक, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं है। और यहाँ पे एक प्लेस है जहाँ पे आप स्मार्टफोन को वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप ऐसे इसे मोड़ सकते हैं और यहाँ पे आप ऐसे आप स्टैंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा ट्राइपॉड स्टैंड, शायद सबसे कम दाम का और बेस्ट क्वालिटी का। ये चीज़ आपको अमेजोन से ही मिल जाएगा और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगले वीडियो में मैं आपके लिए ला रहा हूँ कम दाम लेकिन गुड क्वालिटी का माइक का अनबॉक्सिंग। तो कहीं मत जाइए, स्टे ट्यून्ड। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए।